सब्सक्राइब कीजिए कॉम्प्लेक्स इंद्रो चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वेलकम दोस्तों, कॉम्प्लेक्स इंदौर में स्वागत है। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं Redmi Note 5 Pro का। और मैंने बहुत मुश्किल से इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है क्योंकि इसका स्टॉक है बहुत कम रहता है और इसको ऑर्डर देने में बहुत दिक्कत आती है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपके लिए लेके जब आया हूँ तो इसका अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सिंपल सा बॉक्स है, इसमें कुछ नहीं है डिटेल्स में ज़्यादा। इंडिया नंबर 1 ब्रांड MI है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप बैक में डू नॉट एक्सेप्ट इफ सेल इज़ ब्रोकन, मतलब आपको चोरी का प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हैं। तो देखिए इसका स्पेसिफिकेशन आप देख सकते हैं, डुअल सिम कार्ड सपोर्टेड है, 4G है और आपको 3G 2G तो मिलेगा ही। इसके साथ साथ दोस्तों आपका 6 इंच का स्क्रीन मिल जाता है, आपको 12+5 मेगापिक्सल का डुअल रेयर कैमरा मिल जाता है, 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है, स्नैपड्रैगन 636 का प्रोसेसर है और आपको 4000 मिली एम्पर का बैटरी मिल जाता है। ये जो वेरिएंट है ये है ब्लैक कलर में 4GB एंड 64GB वाला, और इसका प्राइस है 14,000 रुपये। आप फ्लिपकार्ट से ख़रीद सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो बस इतना ही है दोस्तों। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। तो ये लीजिए बॉक्स ओपन हो गया, बूम। ये क्या, हर ब्रांड ऊपर में मोबाइल देता है लेकिन MI ने कुछ अलग सोचा है। और देखिए आपको क्या दिया है, ऊपर में आपको मिल जाता है आपका मोबाइल के लिए एक फ्लिप कवर नहीं, आपका सिलिकॉन कवर। ये लीजिए। तो ये एक अच्छी बात है, MI ने भी सोचा है कि आपको कवर फ्री में देना चाहिए, आपको कवर के लिए कहीं पर जाना ना पड़े। और देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इसका सिलिकॉन कवर है, मैं इसको मोड़ सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ, लेकिन इसका कुछ भी नहीं होगा। तो ये आप अपने मोबाइल में लगा लीजिएगा आप जब ख़रीदें। तो उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर पैकेज के अंदर आपको मिल जाता है आपका मोबाइल, देख सकते हैं। तो मोबाइल के बारे में मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, बाकी पैकेज कंटेंट देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक MI Redmi Note 5 Pro का यहाँ पर थैंक यू। और पेपर वगैरह इनको छोड़ दीजिए, ये कौन पढ़ता है, ये तो बच्चे लोग पढ़ते हैं, ये भी छोड़ दीजिए और इसे भी फेंक दीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये है ट्रैवल अडेप्टर पावर चार्जिंग के लिए। तो देख लेते हैं ये फास्ट चार्जिंग है या नहीं। तो आप देख सकते हैं इसका रेटिंग जो है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पेयर का। तो शायद ये फास्ट चार्जिंग हो भी सकता है क्योंकि सैमसंग गैलेक्सी S5 का जो ट्रैवल अडेप्टर था फास्ट चार्जिंग वाला, वो भी 5 वोल्ट 2 एम्पेयर का था। तो और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिल जाता है एक माइक्रो USB केबल, देख सकते हैं। तो और कुछ नहीं है इस बॉक्स में। तो चलिए अभी मोबाइल पे आते हैं। तो मोबाइल के देखिए यहाँ पर फ्रंट में एक स्क्रीन प्रोटेक्टर दिया गया है, बैक में भी है एक, छोड़िए निकाल दीजिए। और यहाँ पर भी एक शायद है, इसको भी निकाल देते हैं। तो देखिए बैक में आपको क्या क्या मिलता है दोस्तों, ओवरव्यू में आते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपका 5 मेगापिक्सल कैमरा, ये आपका 12 मेगापिक्सल वाइड एंगल कैमरा और बीच में आपका सेल्फी फ्लैश। ये दोस्तों आपका फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। और इसके जो लेफ़्ट साइड है मोबाइल के, वहाँ पर आप देखिए यहाँ पर आपका सिम इजेक्शन टूल मिल जाता है, सिम इजेक्शन टूल नहीं, सिम इजेक्शन पिन मिल जाता है आपका लेफ़्ट साइड में ऊपर की तरफ। और कुछ नहीं है लेफ़्ट साइड में। बॉटम में देखिए आपका यहाँ पर बॉटम में लेफ़्ट साइड में आपको मिल जाता है हेडफोन जैक, उसके बाद आता है आपका माइक्रोफोन, उसके बाद आपका देखिए यहाँ पर माइक्रो USB स्लॉट, और यहाँ पर देखिए आपका स्पीकर। और राइट साइड में देखिए कुछ नहीं है, सिर्फ आपको यहाँ पर मिल जाता है वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन। और टॉप की बात करें तो यहाँ पर आपको IR ब्लास्टर मिल जाता है और आपका सेकेंडरी नॉइज़ कैंसलेशन माइक मिल जाता है। तो चलिए अभी डिवाइस को बूट अप करते हैं और देखते हैं इसका इंटरफेस कैसा है। तो देखिए यहाँ पर आपका होम स्क्रीन पे आ गए हैं हम, और देख लेते हैं इसका क्या क्या
राइट साइड में आपको ऐप स्टोर मिल जाता है। और सेटिंग्स की बात करें तो देख सकते हैं बेसिक सा एमआई सेटअप है। और इसका एंड्रॉयड वर्जन तो आप देख लेते हैं, एंड्रॉयड वर्जन 7.1.1 नूगट दिया गया है इसमें। तो चलिए इसका बाकी जो कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं। तो कैमरा आप देख सकते हैं, इसका जो डुअल कैमरा है वो कितना कारीगर है, देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फ़ोटो मोड है, यहाँ पर HDR ऑन ऑफ कर सकते हैं और फ्लैश दिया गया है। और यहाँ पर आपका तरह तरह के इफ़ेक्ट दिए गए हैं। और देखते हैं और क्या क्या है। ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो आप देख सकते हैं यह है इसका फ्रंट कैमरा। तो आप समझ गए होंगे इसका फ्रंट कैमरा भी उतना ख़राब नहीं है। फ्रंट कैमरा 20 मेगापिक्सल क्वालिटी नहीं लग रहा है, लेकिन इसका फ्रंट कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। तो अभी इस बैक कैमरा के देखते हैं। और पोर्ट्रेट मोड आपको यहाँ पर मिल जाता है, देख सकते हैं। इसमें क्या होता है, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना पड़ता है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ एक शॉट लेके। तो यहाँ पर मैंने ट्रैवल अडेप्टर को लिया, फोकस किया और इसका पिक्चर लिया। तो इसमें क्या होता है देख सकते हैं, ये क्या करता है आपका कैमरा का बाकी आइटम को ब्लर कर देते हैं। देखिए मेरा हाथ थोड़ा सा हिल गया है, तो मैं इसका और भी अच्छे से शॉट आपको दिखा दूंगा। और यहाँ पर स्क्वायर मोड है, पैनोरामा है, मैनुअल मोड भी दिया गया है। तो मैनुअल मोड इसका मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, सिर्फ आप वाइट बैलेंस और ISO कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ नहीं कंट्रोल कर सकते हैं। ये थोड़ा डिसअपॉइंटिंग है। तो बाकी आप देख सकते हैं शॉर्ट वीडियो बहुत कुछ ऑप्शन दिया गया है। और वीडियो मोड की बात करें तो यहाँ पर शायद आपको 4 स्लो मोशन भी दिया गया है, टाइम लैप्स दिया गया है। और आप वीडियो क्वालिटी आप फुल HD से ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, आप 4K में इसको रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा। और मैं सोच रहा हूँ Honor 7X का और इसके कैमरे का एक कंपैरिजन वीडियो बनाऊँ, तो अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। और अगर आपको और भी कुछ पूछना है कमेंट कर दीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए सपोर्ट के लिए रहता हूँ और आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही।